टाइपिंग करना कितना बोरिंग होता है, इसलिए गूगल सर्च करें Z टाइप और ये पहली वेबसाइट को ओपन कर लें और फिर यहाँ पे आप गेम खेल के टाइपिंग सीख सकते हैं। जैसे कि देखिए मैं यहाँ पे टाइप करता हूँ, जैसे ऊपर से देखिए वर्ड्स आ रहे हैं, नीचे मेरे को टाइप करके इनको फोड़ना है। जैसे मैंने देखो टाइप किया लेट इन्फो ओन सून, ये देखो इस तरीके से आप टाइपिंग कर सकते हो। अब वेव 1 खत्म, वेव 2 आएगी, यहाँ पे फिर आपको टाइपिंग करना है और इस तरीके से सीख के आप बोर भी नहीं होंगे और आसानी से टाइपिंग भी सीख जाएंगे।